8141 मैकबुक है। इसमें अनकॉमन इशू मिला। ये अभी साउंड का जो इशू हो रहा है, एक नॉइज़ साउंड आ रहा है। ये पहले मैंने स्पीकर रिप्लेस किया बट सॉल्यूशन हुआ नहीं। ये बोर्ड को मैंने चेक करने के बाद अपडेट देता हूँ। ये जो प्रॉब्लम है, जो क्रैकिंग साउंड आ रहा था, तो इसमें 3 ठो एम्पलीफायर आईसी है और एम्पलीफायर आईसी का इम्पीडेंस सही था। मतलब तीनों जगह पे जो रजिस्टर है इसमें आपका इम्पीडेंस सही था और आपका वोल्टेज सही मिल रहा था। और इसमें जो रजिस्टर में आपका जो डेटा कम्युनिकेशन होता है बाय डीएसओ, मैंने वो भी चेक किया, वो तीनों जगह पे पूरा सेम दिखा रहा था। मैं ये साइट का साथ वो कंपेयर कर रहा था, ये जो 3 ठो एम्पलीफायर आईसी है इसको कंपेयर कर रहा था। तो करने का बाद सब सेम मिल रहा था और बाद में एक ट्रिक फॉलो किया है। करने का बाद इसमें जो ये जो आपका एम्पलीफायर आईसी है, ये तीनों का अंदर ये जो एम्पलीफायर आईसी है इसको फॉल्टी निकला और इसको चेंज किया है। ये आपका आईसी है, तो चेंज करने के बाद अभी जो साउंड है अभी आपको दिखाते हैं। अभी साउंड नॉर्मल आ रहा है। मतलब इस टाइप का केस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, फिर भी सॉल्व कर लिया है। मैंने तो पहले ही स्पीकर 2-3 तो रिप्लेस करके देख लिया था, लेकिन कोई सॉल्व हुआ नहीं। अभी देखिए साउंड देखिए पूरा नॉर्मल चल रहा है। ओके, थैंक यू।